दोस्तों देखिए, ये है एरोहेड प्लांट। ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। इसकी खूबसूरती बहुत ही अच्छी है। इसे मैंने पिछले साल लगाया था। ये देखिए काफ़ी फैल चुका है। ये मैंने ओल्ड बकेट में लगाया था। पुराना बकेट जो था, जो नीचे से टूट चुका, तो उसमें हमने प्लांट कर दिया, क्योंकि प्लांट करने के लिए काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए दोस्तों, इसका जो ब्रांचेस है काफ़ी फैल रहे हैं तेजी से। इसका और भी प्लांट है दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए, इसका भी ब्रांच काफ़ी लंबा हो चुका है। ये ज़मीन को छूने को है। दोस्तों देखिए, ये है वो एरोहेड प्लांट। देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और मैंने रीसेंट एक और प्लांट लगाया है। ये देखिए, इस लीफ को पहचानिए आप, क्या है? आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि इसे क्या बोलते हैं। ये इसे मैंने लगाया है। ये काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स दे रहा है। दोस्तों एरोहेड प्लांट वन ऑफ माय फेवरेट प्लांट। देखने में काफ़ी अच्छा लगता है ये। और दोस्तों आपके लिए एक सरप्राइज भी है इसके अंदर। देखेंगे आप, इसके अंदर की एक मनी प्लांट भी है। देखिए दोस्तों, ये है वो मनी प्लांट अंदर छुपा हुआ है। उसका एक और ये प्लांट है। ये देखिए दोस्तों।